हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं टीवीएस एक्सेल 100 जो कि इंजन में बहुत ही कड़कड़ाहट की आवाज़ थी। ठीक है, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ किस चीज़ का ये आवाज़ है, ये आवाज़ क्यों आ रहा है। ठीक है, तो पहले तो मैं इसका बोल्ट खोल लेता हूँ। हाँ, तो इसको खोलने के लिए देखिए हमको इसका उल्टा चूड़ी है, तो इस तरह से हम पाने की मदद से इसको हम खोल सकते हैं, गुटके की मदद से। ठीक है, देखिए मेरा बोल्ट खुल चुका है, आपको दिख रहा होगा। देखिए वो ऐसा रहा। हाँ देखिए, ये रहा इसका क्लच शू और क्लच कटोरा। ठीक है, इसमें भी देखिए एक वाइसर होता है। हाँ, तो देखिए जो कड़काहट की आवाज़ हम आपको बता रहे थे, देखिए टाइमिंग चेन इतना देखिए कट चुका है। आपको इस तरह से चेक कर लेंगे, कभी भी टाइमिंग चेन का आवाज़ रहेगा तो इधर से इतना लूज रहेगा। ठीक है, आपको दिख रहा होगा। अगर इस तरह से आप चलाते हैं तो आपका वाल्व भी टेढ़ा हो सकता है, कंप्रेसर भी कट सकता है, गाड़ी स्टार्टिंग भी ट्रबल हो सकती है। हाँ, तो देखिए इस तरह से हमको इसको निकाल लेना है। इसका गियर इस तरह से हिलाएंगे तो आराम से निकल जाएगा। ठीक है, आप देख रहे होंगे। देखिए देखिए इसका ये, ठीक है। हाँ, तो ऐसे में देखिए स्पिनियन को हमको निकाल लेना है। ठीक है, देखिए स्पिनियन को हम निकाल ले रहे हैं। देखिए आराम से एक बुश है और उसके बाद देखिए एक पिनियन है, और पिनियन के बाद हम आपको बता रहे हैं, देखिए एक पिन यहाँ होता है। ठीक है, पिन होता है, इसका ध्यान देना पड़ता है हमको। इधर से दिखाइए थोड़ा सा, ये देखिए ये पिन आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये गिरने ना पाए, नहीं तो प्रॉब्लम आपको होगा। ठीक है, टाइमिंग इस पैकेट को खोल लेना है। हाँ देखिए ये रहा इसका टाइमिंग चेन। ठीक है, तो टाइमिंग चेन हम इसका जो है कि देखिए निकाल ले। ठीक है, देखिए कितना बुरी तरह से कट चुका है। इस तरह से आप चलाएंगे तो आपका वाल्व भी टेढ़ा हो सकता है, इंजन में और भी काम आ सकते हैं। ठीक है। हाँ, तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरी आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए।